हमेशा अपना एक स्टैंडर्ड रखें। लोग आसानी से आपको अप्रोच न कर सकें। उन्हें आपके लेवल का पता या आप कोई टाइम पास मटेरियल नहीं है और लोग आपका इस्तेमाल न कर सकें। हटकर बढ़ने की तैयारी, बाजी जीतने को हारी, मेरे गिरने में भी तो कोई राज है। अपने भाग्य को बदलो